हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आज आपको बताने जा रहे हैं सिविल कोड का टाइपिंग के बारे में और बिहार एसएससी इंटरमीडिएट स्तर जो आपका हिंदी टाइपिंग जो लेगा इसके बारे में आपको विशेष आपको बता देते हैं, ताकि इस पर आप लोग जल्दी से जल्दी ध्यान दें और मेहनत करें और अपना रिजल्ट सुनिश्चित करें। तो इसके लिए देखिए, अभी आपको जो टाइपिंग जो लेने वाला है, अभी देखिए एग्जाम का डेट भी आपको दे दिया है। सिविल कोड का 17 दिसंबर एग्जाम का आपको डेट भी दे दिया है। इस डेट के आपको 2 महीने के बाद आपको टाइपिंग टेस्ट भी लेगा। इसलिए आप लोग जितना जल्दी जल्दी आप लोग क्लास ज्वाइन करें और एरेसर कीबोर्ड पे टाइपिंग प्रैक्टिस करें और एरेसर पे टेस्ट भी मारें। और फिर आपको बिहार एसएससी से आपको जो टाइपिंग जो होगा उसमें भी आपको एरेसर कीबोर्ड में आपको प्रैक्टिस होगा और टेस्ट भी आपको उसी पे होगा, गौरव टाइपिंग सेंटर में। तो इसलिए जितना जल्दी आप लोग टेस्ट ज्वाइन करें और प्रैक्टिस भी ज्वाइन करें और अपना रिजल्ट सुनिश्चित करें। इसके बाद आपका जो टाइपिंग जो टेस्ट लेगा बिहार एसएससी या तो फिर सिविल कोर्ट में, इसमें आपको हिंदी जो फॉन्ट रहता है रेमिंगटन गेल रहेगा, मंगल रेमिंगटन गेल। वहाँ पे आपको सबसे पहले सीखने की बात है मंगल रेमिंगटन गेल। तो हम आपको ऑनलाइन भी आपको सुविधा बहुत जल्द देने जा रहे हैं। तो आप लोग अपना अपना ये व्हाट्सएप नंबर है 7677633839, आप इस पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और नहीं तो फिर अपना ये ग्रुप चैनल है टेलीग्राम का, गौरव टाइपिंग सेंटर का, आप लोग उस पर जुड़ जाइए। उसमें हम आप लोग को वीडियो बनाकर डालेंगे। आप लोग भी खुद से वहाँ पे अपना सिस्टम पर बैठ कर आप लोग टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं, टेस्ट मार सकते हैं। हम आपको सारा सुविधा बता देंगे जैसे जैसे आपको टाइपिंग जो टेस्ट होगा। तो देखिए, अभी आपको मंगल में आपको जो टाइपिंग जो टेस्ट होता है उसमें आपको ऑल की आपको सिस्टम पे मिल जाता है। बहुत कम की है कि आपको उसमें अल्ट का यूज करना पड़ता है मंगल रेमिंगटन गेल में। वही देखिए, कुर्ती डे में हम लोग प्रैक्टिस करते थे पहले, तो वहाँ पे बिना कोडिंग का कोई उपाय न है। उसमें आपको बहुत सारा कोडिंग था जो हम लोग को याद करना पड़ता था और प्रैक्टिस करने में थोड़ा काफ़ी समय लगता था। लेकिन अब मंगल जो रेमिंगटन गेल पे जो टाइपिंग जो टेस्ट होगा, प्रैक्टिस होगा, यहाँ पे आपको बहुत जल्द, बहुत कम समय में आपका ज़्यादा स्पीड चलेगा। इस वजह से आपको मेहनत कीजिएगा, थोड़ा टाइम दीजिएगा, बिल्कुल आपका रिजल्ट 100% बनेगा। तो मंगल रेमिंगटन गेल में कुछ कुछ की आपको है ऐसा कि हम आपको बता देते हैं, आप खुद भी यूज कर सकते हैं। मंगल रेमिंगटन गेल में जैसे आपको हो गया क्वेश्चन मार्क हो गया, विस्मयादि बोधक हो गया, और फिर आपको एफ एस ऑफी हो गया, ये सब का कोडिंग है। अन्यथा बाकी और जो वर्ड वगैरह आता है सारा आपको कीबोर्ड में मिल जाएगा। और विशेष जानकारी के लिए अपना व्हाट्सअप नंबर पे हम आपको पहले बताए हैं 7677633839, आप उस पर कॉन्टैक्ट कीजिए, क्वेश्चन भेजिए, आपको यहाँ से आपका आंसर रिटर्न बता दिया जाएगा। तो आप लोग जितना जल्दी जुड़िए गौरव टाइपिंग सेंटर से, और टाइपिंग टेस्ट और प्रैक्टिस जितना जल्दी आप लोग सिविल कोड का टेस्ट ज्वाइन कीजिए और बिहार एसएससी के लिए टाइपिंग प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए, उतना अच्छा रहेगा। क्योंकि आपको सिविल कोड का भी एग्जाम का डेट दे दिया है 17 दिसंबर 2023। 17 दिसंबर 2023 में आपको टाइपिंग एग्जाम ले लेगा। उसके बाद 1 महीना बाद आपका रिजल्ट देगा, तुरंत आपको 1 महीना फिर टाइपिंग ले लेगा। वही आपको बिहार एसएससी है। अभी आपको देखिए जो फॉर्म जो दिया है 9 नवंबर तक फॉर्म भराएगा। इसके बाद आपको दिसंबर या तो फिर जनवरी में एग्जाम ले लेगा और फिर एग्जाम लेगा, फिर रिजल्ट देगा इसका पीटी का, फिर मेंस लेगा। मेंस का आपको 1 महीना में रिजल्ट दे देगा। उसके बाद तुरंत आपको 1 महीने के बाद टाइपिंग टेस्ट ले लेगा। समझिएगा, आपको 5-6 महीना आपके पास कीमती समय है। इस समय के बीच में आप लोग जितना जल्दी से जल्दी आप लोग टाइपिंग टेस्ट आप प्रैक्टिस ज्वाइन कर लीजिए और रिजल्ट अपना बिहार एसएससी में खुशहाली बनावे। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आप इसी तरह से आगे बने रहिएगा।